गोविंदा मुंबई के अस्पताल में पैर में गोली लगने की वजह से एडमिट है। उनकी हालत अब पहले से बेहतर है। गोविंदा की लाइसेंसी रिवॉल्वर से मंगलवार सुबह गलती से गोली चल गई थी, जिससे वह घायल हो गए। पैर में गोली लगने के बाद उन्हें जुहू स्थित क्रेडिट केयर अस्पताल में भर्ती कराया गया। घंटे भर तक चली सर्जरी के बाद गोली को बाहर निकाल लिया गया। गोविंदा की हालत खतरे से बाहर है, लेकिन अब भी उन्हें कुछ दिनों तक अस्पताल में रहना होगा। वहीं पुलिस ने उनकी लाइसेंसी रिवॉल्वर को भी सीज कर दिया है। गोविंदा की सर्जरी करने वाले डॉक्टर रमेश अग्रवाल ने बताया कि गोली को निकाल दिया गया है और एक्टर की हालत ठीक है। अगले 3 से 4 दिनों में गोविंदा को अस्पताल से छुट्टी मिल जाएगी। हालांकि महीने भर तक आराम करना पड़ेगा। अस्पताल से ही एक्टर ने अपने फैंस के लिए ऑडियो मैसेज भी जारी किया, जिसमें उन्होंने पूरी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि मुझे गोली लग गई, लेकिन उसे निकाल दिया गया है। मैं डॉक्टर का और आपकी प्रार्थनाओं के लिए धन्यवाद करता हूँ। गोविंदा की मैनेजर शशि सिन्हा के अनुसार एक्टर के साथ घटना मंगलवार सुबह तब घटी जब वह कोलकाता जाने के लिए तैयार हो रहे थे। मैनेजर ने कहा कोलकाता में एक शो था, जिसके लिए सुबह 6 बजे फ्लाइट पकड़नी थी। गोविंदा एयरपोर्ट के लिए निकलने ही वाले थे, लेकिन तभी यह घटना हो गई। यह भगवान की कृपा रही कि गोविंदा को पैर में ही चोट लगी और कुछ भी गंभीर हालात नहीं हुए। एक्टर की पत्नी सुनीता आहूजा भी कोलकाता में थी और एक्टर अपने घर पर अकेले थे। गोली लगने की जानकारी मिलते ही सुनीता भी मुंबई के लिए रवाना हो गई और मैनेजर के अनुसार गोविंदा अपनी रिवॉल्वर को अलमारी में रख रहे थे, तभी गिर गई और गोली चल गई। एक्टर ने अपनी पत्नी और मैनेजर को तुरंत इस बारे में बताया। मैनेजर फिर घर पहुंचे और एक्टर को अस्पताल में भर्ती करवाया गया। इस दौरान पुलिस को भी जानकारी दी गई और वह भी पहुंच गई। बाद में एक्टर की बेटी टीना आहूजा भी अस्पताल पहुंची।